ओम क्रीं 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 ह्रीं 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 हुम हुम दक्षिणाकालिके क्रीं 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 ह्रीं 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 हुम हुम स्वाहा। माँ दक्षिणाकालिके नमः। प्रसन्नो वरदो भव, प्रसन्नो वरदो भव, प्रसन्नो वरदो भव। सिद्ध साधक परिवार के इस चैनल में आपका स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं। जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं। साथ ही साथ शक्तिशाली से अति तीव्र शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं। तो आज के इस साधना वाले कड़ी में हम पूर्ण चर्चा करेंगे तथा पूर्ण साधना विधान देंगे बटुक भैरव साधना के विषय में, ताकि आगे चलकर आप यह दिव्य साधना को सफलतापूर्वक संपन्न कर सकें और इसमें से उत्पन्न होने वाले लाभ को प्राप्त कर सकें। जैसे आपको पता होगा, लौकिक और परलौकिक शक्तियों के द्वारा मानव जीवन में सफलताएं पाई जा सकती है। लौकिक शक्ति जहां अस्थिर रहती है, वहीं पारलौकिक शक्ति हर पल हर क्षण मनुष्य के साथ रहती है। पारलौकिक शक्ति प्राप्त करने का स्रोत देवताओं के साधना ही है। इसमें भी दुर्गा या भैरव साधना तुरंत और तत्क्षण फल देने वाली मानी गई हैं। भैरव जी भगवान शिव जी के अवतार हैं, भगवान विष्णु के अंश हैं और शक्ति के आद्या हैं। अतः शाक्त, वैष्णव और शैव कोई भी धर्मावलंबी इस साधना को संपन्न कर सकते हैं। और गृहस्थ साधकों के लिए यह एक प्रामाणिक, अचूक, गोपनीय, सरल एवं शीघ्र सिद्धिप्रद साधना का स्पष्ट विवरण है। बात करेंगे साधना विधान के विषय में। आपको करना क्या है, आप रात्रि को स्नान कर संपन्न कर लें, दक्षिण की ओर मुंह करके बैठ जाएं, सामने तेल का एक दीपक लगाएं और सिद्ध भैरव यंत्र को सामने रखें। बटुक भैरव जी का ध्यान संपन्न करें। ध्यान ऐसा है, भक्त्या नमामि बटुकं तरुणं त्रिनेत्रं काम प्रदान वर कपाल त्रिशूल दंडान भक्तार्ति नाश करेणे दधतम करेशु तम कौस्तुभा भरण भूषित दिव्य देहम। फिर इस प्रकार का ध्यान संपन्न करने के पश्चात भैरव देव जी को ही उनका मंत्र साधना या मंत्र जाप की आज्ञा मांगे। और जो बटुक भैरव तीव्र मंत्र है वो है ओम ह्रीं बटुकाय आपदुद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं ओम स्वाहा। ओम ह्रीं बटुकाय आपदुद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं ओम स्वाहा। यह 21 अक्षरों का मंत्र अत्यंत ही महत्वपूर्ण माना गया है। आप इस साधना को बटुक भैरव जयंती के दिन 5 माला जाप करें, नहीं तो कोई भी शनिवार को आप करें। यह मंत्र जाप आप काली हकीक माला से करना चाहिए और केवल मात्र नित्य 1 माला जपने से ही 1 महीने में साधक की इच्छा पूर्ति होता ही है। इसमें कोई संशय का स्थान नहीं है। लेकिन आप यह साधना को संपन्न करने से पूर्व सिद्ध साधक परिवार से सिद्ध भैरव यंत्र और सिद्ध काली हकीक की माला दोनों पहले से ही मंगवा के रख लें। जिनको यह साधना संपन्न करना हो वो हमारा ईमेल आईडी दिया हुआ है, वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा। साथ में साधना में व्यवहार में आने वाले सामग्रियां भी उनके पास पहुँचे जाएंगे। आज के लिए इतना ही था। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारे कहे हुए बातों का, दिए हुए मंत्रों का सम्मान भी बना रहे। आज के लिए इतना ही था। ओम क्रीं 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 ह्रीं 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 हुम हुम दक्षिणाकालिके क्रीं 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 ह्रीं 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 हुम हुम स्वाहा। माँ दक्षिणाकालिके नमः। प्रसन्नो वरदो भव, प्रसन्नो वरदो भव, प्रसन्नो वरदो भव। जय सिद्ध साधक परिवार।